एमएस वर्ड में यहाँ पे ईमेल आईडी लिखा हुआ है, Yes. फिर कॉन्टैक्ट नंबर लिखा हुआ है और फिर यहाँ पे लिखा हुआ है एरोप्लेन मोड। Yes, sir. इनके सामने इनका सिंबल बना सकते हो, बन जाएगा। बना के देखो कैसे बनाएंगे। जैसे ईमेल का सिंबल बनाना है, इसका कोड होता है 1F4E7। उसके बाद हमें ऑल्ट के साथ एक्स बटन प्रेस करना है। ठीक है, देखिए तो ऑल्ट एक्स प्रेस करेंगे तो देखिए ईमेल का सिंबल बन गया। नंबर का कॉन्टैक्ट का सिंबल बनाने के लिए 2706 प्रेस करेंगे। उसके बाद हमें ऑल्ट के साथ एक्स बटन प्रेस करना है। ठीक है। और यहाँ पे एरोप्लेन मोड के लिए यहाँ पे 2708 प्रेस करेंगे और ऑल्ट के साथ एक्स दबा देंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पे एरोप्लेन का भी बन जाएगा। क्या बात है, देखिए वेरी गुड, वेल डन।